सब पकई दौचा जोड़ा यूज होनी आम खराब हो गला धर पकई दौचा तार किसी पार्ट्स गुड़ा भल थाए माने किसी खराब हो जाए कि भल थाए तो मोर एमती गोटे टेप रेकर्ड बहुत 20-30 वर्ष शायद हो 20-25 वर्ष हो गोटे टेप रेकर्ड थिला अच्छी एवं भी तो सेटा मु टेप तो आ चलुनी कैसेट गुसेट तो बंद हो गला तो सेटा मुझे आणिकिना मो इंटेक्स रे मु बजाइबा चाहूँगी सेटा को मु कनेक्ट करना ता वायर लगेकिना सेटा को मु स्पीकरटा तार भल अच्छे दुटा जाक स्पीकर से स्पीकर कनेक्ट करना मु इंटेक्स रे बजेबी कारण स्पीकर ही भल थाए अलग गुड़ा सब खराब हो जाए तो से चलतु मुझे आज आपको केमती टेक्निक आप पुराना जिनस को रिपेयर करना यूज करेंगे सेटा को मु इंटेक्स रे मु बजेबी आपन को सुनेबी केमती लगुच। तो यहाँ मुझे आनी पकईली एवं टेपटा को पुराना मो टेपटा थिला बहुत दिन है पड़ी या को अनेसरी आम सब जिन वेस्ट कर दौचा तो ताकू खराब हो गले तो सब पकई दौचा तो यहाँ को मुझे रिपेयरिंग करना मो इंटेक्स रे बजाइबा मैं चाहूँगी ता स्पीकर कारण भल अच्छी अलग टेप गुड़ा तो आ चलुनी तो स्पीकर भल अच्छी दुटा जाक स्पीकर भल अच्छी देखो तो स्पीकर दुटा को मुझे ठीक करना सेटा कनेक्ट करिकिना मु आम इंटेक्स रे इंटेक्स अच्छे इंटेक्स रे कनेक्ट करना ब्लूटूथ रे ताकू सेटा को बजेबी तो देखो इसको चलो एवं फिटे दवा चलो आम ए सोल्डिंग आयरन टा बसईदा सोल्डिंग दरकार हम ए सोल्डिंग आयरन गरम होता तो या को ए खोलिबा यार खोलिबा को पड़ो ताको पेचकस रे तार टिके या को खोली दबा सब नट गुड़ा खोल दबा तार गोटे नट अच्छे नट खोल दबा ए देखिया यार पुराना हो जाइए यहाँ को टिके आम सफा करदे भल भाव टे पोछि देना या परिष्कार कर देना आम सोल्डिंग करना इंटेक्स रे बाजुची ना देखिया तो भल भाव टे पोछि पुछाकिना आम ताको रेडी करदबा तापरे वायर आनी या को कनेक्ट करवा इंटेक्स रे बजेबा स्पीकरटा भल अच्छे आमर आरुड़ा सब अनसेट काटिदेबा स्पीकर भल अच्छे काटिदेबा यार दुटा वायर देखो दुटा वायर यार दुटा वायर को आम स्पीकर आम कनेक्ट करदे कनेक्ट करना दुटा एमती दुटा हमको दरकार दुटा मो पाखे अच्छी यहाँ को सोल्डिंग करदे सोल्डिंग करना तार सोल्डिंग करा पड़ो हाँ सोल्डिंग आयरन गरम हो गला सोल्डिंग मारिया
को भल भाव में सोल्डिंग टी मारे से स्ट्रंग रहा पुणी छिड़ी तो या आम भल भाव में सोल्डिंग मारिकिना छाड़ तो जी भी आमर घरे अनावश्यक हो गला टेप रेकर्ड हो कि छोट तार निहाती गोटे ना गोटे पार्ट्स भल थी तो आम सब गुड़ा जिनस चलुने बोली फिंगी देवा से ठीक ना आम या यूज करवा दरकार जेबे ना जेबे हम तो आम या रखि जिते दरकार हम छोट मोटिया काम आम कर सहित आपन भी आपण घरे जदि थी यार स्पीकर आप निजे इंटेक्स रे स्पीकर कनेक्ट करना बजे पारे यहाँ मोर भल स्पीकर भल टेप रेकर्डटा निहाती यार टेप रेकर्डर एज हो 20 ରୁ 25 वर्ष यार आम सोल्डिंग मारदे टे सोल्डिंग आग यहाँ को मोड़ीकिना ये सोल्डिंग मारे आम देखिया यार सोल्डिंग भल कि मारे से खसबनी आम या स्ट्रंग पाई सोल्डिंग निहाती दरकार ना तार ये छिड़ी जीव तारटा तो स्ट्रंग करने सोल्डिंग निहाती दरकार एमती पुणा जिनस केबे भी पकेबेनी जो भी जिनस यहाँ मोर 20 वर्ष तलर जिनस थिला तो मु रखी थी पचर के कम दब बोली यहाँ आमको कम लगिगला आज मो इंटेक्स रेट को बजेबी स्पीकरटा भल अच्छे तो आपने भी पुणा जिनस के पकेबेनी जो दरकार जिनस से रखि थे इन फ्यूचर रे निहाती कम लगे वेस्ट कौन सी जिनस के वेस्ट कर तार जमी जो पार्टा गोटे भल थी तो आम गोटे पार्ट खराब हो गला सब पकईदे आम लॉस रे बढ़िया तो यहाँ स्ट्रंग करने आग सोल्डिंग मारदे ये सोल्डिंग दीटा जाक स्पीकर मार सारे ऑलरेडी तो ये मोर दीटा जाक स्पीकर रे मु सोल्डिंग मारना दीटा जाक स्पीकर रेडी हो गला मोर टेपटा को भल भाव में पोछि दिंतु से मलिया मड़ी हो जाए ना तो यहाँ पोछि दिंतु या आम फिटिंग करदे तापर देखिया बजेबा बाजुचे ना नहीं टेस्ट करदे यहाँ बाजू नहीं तापर फाइनाली फिटिंग करदे ट्रायल फास्ट टेस्ट करदे यहाँ बाजू ना नहीं स्पीकर ठीक अच्छे ना 2 ईयर कनेक्शन हो गला एबे लेफ्ट राइट दीटा जाक एबे चलतु ट्राई करिया मोर टेप रेकर्ड रेडी देखो एबे ठीक हो गला वायर वायर करला तो मुझे बजेबी देखिए इंटेक्स चलतु मुझे थुई देछि मो इंटेक्स पाखे इंटेक्स को ऑन करदे ये मो ब्लूटूथटा मो मोबाइल रे कनेक्ट करी आगे लेफ्ट राइट जेटा जाक मु कनेक्ट ऑलरेडी दे देली एबे
आम या बजाइबा ब्लूटूथ कनेक्शन देदेवी मोबाइल में बाज देखिए स्पीकर काम कर कनेक्ट है मुझे गीत बजेबी बाजी गीत तस्वीर के सहारे बहुत बढ़िया बाजू मुझे छोड़कर जो तुम जाओगे जो तुम जाओगे जो तुम जाओगे ओ मुझे छोड़कर जो तुम जाओगे बड़ा पछताओगे बड़ा पछताओगे बड़ा पछताओगे बड़ा पछताओगे। तो देखले मोर रेडी होगा टेप रेकर्ड पुणा टेप रेकर्ड स्पीकर कनेक्शन करदेली इंटेक्स रे मोर बाजियो। तो कौन सी पुराना टेप रेकर्ड अच्छी जदि ता स्पीकर को एमती इंटेक्स रे भी बजाई पारे कनेक्ट करना बेसी भी दरकार नहीं खाली वायर दुटा आने भारी से आपड़ ये बजाई पारे। गाइस वीडियोटा केमती लगला तो आप मतामत देवे आती मु पचरे भल भल वीडियो आपको शेयर करी आप सहित। स्टिल देन टेक केयर गुड बाय। आप प्लीज सब्सक्राइब करदे और लाइक करेंगे कमेंट करेंगे बेल आइकन दबे देवे।